हमारी लाइफ का आधा हिस्सा हम सोने में निकाल देते हैं, क्योंकि ये भी हमारी लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। मगर जब हम सही से नहीं सो पाते तो इसका साइड इफेक्ट हमारे ब्रेन और बॉडी पर बहुत खराब हो सकता है। ऐसी ही एक बीमारी है स्लीप एपनिया, जिसमें आपके गले की मसल ब्लॉक हो जाती है और प्रॉपर रिलैक्स नहीं हो पाती है। होम्योपैथी में आपको स्लीप एपनिया के लिए जो दवाई दी जाती है वो आपके थ्रोट मसल्स को तो रिलैक्स करती ही है, साथ में आपके माइंड को स्ट्रेस फ्री रखती है और ब्रेन में डीप स्लीप वेव्स को प्रमोट करती है। अगर आपको भी इसी तरह की कोई बीमारी है तो हमारी वेबसाइट righthomeopathyworld.com पर विजिट करके आप अपनी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं।